Thank you.
such a privilege to work with. Hi, Raju. We started. So it's such a privilege. We'll play the trailer once more for Raju. He hasn't seen it on a big screen. One more time, please. That it is such a privilege and honor to work with people like Mr. Amitabh Bachchan and Farhan Akhtar. In my opinion, these are two of the finest actors we have in India. And when I see the movie, which we are editing at this stage, I have yet to see two actors performing as brilliantly as I see them perform. So I'm extremely grateful publicly to you, sir, and to you, Farhan, to being a part of this film, and to really bringing characters that we've spent 5 years writing to life. And I, with that gratitude, I ask Mr. Bachchan to join me, please. Devyon sir, you know, aur bahut bahut dhanyawad aapka. Itni bhari tadad mein aaj aap is trailer launch mein aaye hain. Vinod ke saath hamara bahut purana taluqat raha hai. Jab ye institute se nikle the, tab se ye mere saath filmon mein kaam karne ki soch rahe hain. 30-40 saal lag gaye inko. Aur uske baad jaakar ke inhone tay kiya ki shayad main is layak hoon ki ab inke saath kaam kar sakun. Main aapko bahut bahut dhanyawad deta hoon publicly. और मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य कि जिनको मैंने अपने सामने पैदा होते हुए देखा था फरहान अख्तर से मैं गुजारिश करूंगा कि वो यहाँ आए आपके सामने. हाय गुड आफ्टरनून एवरीवन. दिस ट्रूली इज अ वेरी वेरी मेमोरेबल डे फॉर मी. ऑफ कोर्स टू वर्क विद विद्दू इन हिज प्रोडक्शन हिज फिल्म फ्रॉम द टाइम ऑफ परिंदा ही इज समवन आई एडमायर ट्रेमेंडसली. सो टू वर्क ऑन अ स्क्रिप्ट दैट हैज बीन रिटन बाय हिम एंड बाय अभिजात. It feels great. And of course, to collaborate with really the one and only Mr. Bachchan himself. I've said this over and over again in every single interview that I've ever done. One of the predominant reasons for me to want to be in the world of movies was because of your work, Amit Uncle. So it just feels, it's almost dreamlike on some level to be sharing this kind of screen space with him. We've had the fortune of working, or I've had the fortune of working with him once before, but this really is a whole other level. And also, of course, one can never forget the most important person in the equation, which is the director, Bijoy, who's here. So Bijoy, please do join us. I want to praise Bijoy before he speaks. I want to tell you that while we were working, come here, Bijoy, come in the center, come between the two actors, you direct that. So Bijoy was, one fine day, we were working on the script and there was a cake that came to somebody's birthday. And Bijoy said, sir, it's also my 1 year I've been on this. That's when I realized that it was 1 year already. We almost spent 2 years writing with Bijoy. And I can tell you this again publicly, that the Bijoy that came 2 years back to the office and now I see such growth, I see such wonderful growth that I am very, very proud of this young man. Thank you, Bijoy. Thank you so much. I think I'll just add to what everybody said here. I feel absolutely honored and privileged to be in such elite company. I mean, I think every Indian filmmaker at some point wanted to work with Mr. Bachchan, and I think I'm one of those privileged few. And of course, working with Farhan, working with Vinod sir, working with Abhijat, it's literally, these are people who I've revered, I've admired their work, and I always wanted to be somewhere close to, in a position where I can at least interact with them. The fact that I got to make a film with such people is absolutely a dream come true for me. And I really hope you like the teaser, and I really hope the film turns out to everyone's expectations. Before you ask Amitji question, let me ask Raju to join us, who is helping us immensely in the editing. He's the boss there at this given moment. So that's Raju Hirani for you, straight from the edit room. Thank you. Aap pooch sakte hain, aap kya poochte hain Amit ji ko aapne? Amit ji, mera sawal aapse hai, aapke center mein Alok. Sir, sawal mera ye hai ki shatranj ka khel aap in general khelte hain kabhi zindagi mein? In general, मतलब यानी कभी खेला है मैंने शतरंज? जी, कभी दोस्तों के साथ. जी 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 बिल्कुल. तो कौन सा ऐसा, जैसे प्यादे हुए वजीर हुआ, उसी में रानी भी होती है,
किसकी किसका महत्व सबसे ज्यादा होता है इस खेल में? सर मेरा ऐसा मानना है कि प्यादा जो है ना वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। उसका कारण सर आपसे? धीमे धीमे चलता है और उसमें इतनी काबिलियत होती है कि वो राजा को भी मान दे देता है। और फरहान सेम क्वेश्चन आपसे भी जानना चाहेंगे कि फिल्म से पहले इसका एक मैं ऐड करूंगा कि धीरे धीरे चलता है लेकिन जब वो आखिरी खाने पे पहुंचता है तो वो वजीर बन जाता है, फिर बादशाह को हरा देता है। सर अभी सब लोग हंस रहे हैं लेकिन जब फिल्म आप देखेंगे तो जो इन्होंने कहा उसका असली जो मतलब है वो आपको पता चलेगा। फरहान आप खेलते हैं और कुछ थोड़ी बहुत कहानी इसके अंदर छुपी हुई है जी, वो अल्फाज से पता चल गया सर। हाँ खेलता हूँ शतरंज और मुझे याद है जब बचपन में जब मैं सीख रहा था तो सबसे जो फैसिनेटिंग था मेरे लिए वो था घोड़ा जो ढाई गज चलता है, तो बाकी सब मतलब सीधे चलते हैं या डायगनली चलते हैं, मगर ये एक नॉवल सा एक पीस था, तो आई शुड बी वेरी फैसिनेटेड बाय द हॉर्स। लेकिन मैं बिल्कुल यही मानूंगा कि इन ऑल ऑनेस्टी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पीस इज द पॉन, क्योंकि इट इज एक्चुअली द सोल्जर दैट कैन डिफीट द किंग। Good afternoon, everybody. My question is to Mr. Bachchan. Mr. Bachchan here. Sir, I'm here to ask you what everyone here wants to know, your take on the Maggie Rowe that's, you know, currently making headlines. Oh. Madam, abhi tak I have not received any notice. As soon as I will get it, I will put it up to my lawyers and we will fully cooperate with whatever the law says. I want to also add that, you know, I stopped endorsing Maggie 2 years ago. We stopped my, I don't endorse Maggie anymore now. And that happened 2 years ago, so I haven't been associated with the product. Right, sir, and he's endorsing Wazir at this moment, if you don't know. All right. Thank you. Bachchan sir, you're right, sorry. Bachchan sir, sorry. Ali from movietalkers.com, yeah. बच्चन सर आपने लेफ्ट राइट बोल के इतना कंफ्यूज कर दिया। बच्चन साहब आपने फरहान के साथ लक्स में एज एन एक्टर काम किया था, उसके बाद अभी आप दोनों एक साथ एक्टिंग कर रहे हो, तो फरहान एज एन एक्टर बेटर है कि डायरेक्टर बेटर है? सर मैं दोनों खूबियां हैं और कलाकार तो हैं ही बहुत खूबसूरत और अच्छे, लेकिन कई बार इनके मन के अंदर जो इनका जो अंदरूनी भावनाएं है एज ए निर्देशक वो कभी कभी बाहर आ जाती थी, तो और कभी कभी हम दोनों के बीच सलाह मशवरा हो जाता था, तो ये जो कहते थे उसको मैं मानता था क्योंकि उनके अंदर एक निर्देशक है और निर्देशक का मानना बहुत आवश्यक हो जाता है कलाकार के लिए। हेलो सर, बहुत सारे खेल हैं जो मैं खेलना चाहता हूं और सीखना चाहता हूं, पता नहीं कि अब बढ़ती उम्र में उन्हें खेल पाऊंगा या नहीं, लेकिन मेरा प्रयत्न अभी जारी है और जैसे ही कोई नया खेल सीख लूंगा मैं आपको बताऊंगा। विधु सर आपके लिए एक सवाल है सर, यहाँ जी या विधु जी, जी। वैसे तो ये देखकर ही लग रहा है कि पॉलिटिकल बैकड्रॉप पे है पूरी फिल्म, लेकिन इतना वक्त क्यों लगा स्क्रिप्ट लिखने में? देखिए ये सवाल का जवाब मैं और राजू पीके में भी दे चुके हैं, हमको 5 साल लगते हैं लिखने के लिए, 4-5 साल लगते हैं, इसीलिए हमारी जो फिल्म है वो एक मेरे हिसाब से एक सर्टन लेवल की फिल्म बन पाती है, क्योंकि जल्दबाजी में जो काम होता है और हम कोई प्रोजेक्ट बनाते नहीं है, हमारे को कोई स्टूडियो चलाना नहीं है, हमारे पास कोई 400 लोग नहीं है जिनके हमको हर महीने फीस भरनी है, तो हम अच्छे से वही फिल्म बनाते हैं जिसमें हमको लगे कि ये फिल्म ज़रूर बनानी चाहिए, उसमें वक्त लगता है। और हर फिल्म आप देखिए, अगर पीके में 5 साल लगे ना, ऑलमोस्ट 5 years it took us, ये 5 साल लगे, उसके पहले भी 3 Idiots या आप परिंदा में जाइए 40, हर फिल्म में वक्त लगा है, तो ये कोई नई बात नहीं, हम थोड़े लेजी भी हैं, आलसी हैं थोड़ा ऐसा लगता है। बच्चन जी आपके लेफ्ट में, बच्चन जी यहाँ यहाँ आजी। पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई, आपकी 22वीं सालगिरह है, तो मैं जानना चाहूंगी कि जया जी ने आपको क्या गिफ्ट दिया या आपने उन्हें क्या गिफ्ट दिया? मेरी सालगिरह नहीं है, आपकी शादी की सालगिरह है 42वीं। शादी आप शब्द इस्तेमाल नहीं किया इसलिए मैं कह रहा हूं। अच्छा क्षमा चाहूंगी सर, विवाह जयंती है आज हमारी जी, और जी सर बधाई दे सकते हैं, धन्यवाद, कांग्रेचुलेशन, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच।
Thank you for asking that question. Thank you for letting us know. पत्नी है नहीं मुंबई में जी, वो विदेश में है और ठीक 12 बजे रात को हमने उनको बधाई दी. अभी यहाँ आने से पहले फिर हम फेस टाइम पे बात कर रहे थे, वो हमें बधाई कहना चाहनी थी लेकिन मैंने उनसे कहा कि देखिए देर हो रही है, यहाँ पर सब मीडिया इंतजार कर रहा है, मुझे जाना है और मैं भाग आया. अब मैं वापस जाकर के फिर बात करूंगा उनसे और आपकी बात जो है उन्हें अवश्य कहूंगा. अमित जी, इज दैट द रीजन दैट यू आर लुकिंग हैंडसमली हैंडसम टुडे? कहां हो तुम? सही है. थैंक यू मैडम. विद योर नतमस्तक हूं आपके सामने, बहुत बड़ी कृपा है आपकी. विद योर स्पेसिफिक फैशन स्टाइलिंग दैट चुन्नी मेक्स यू लुक सो हैंडसम एंड यू गिव अ टफ कॉम्पिटिशन टू द यूथ सिटिंग बिसाइड यू. सर एक और टेल मी हु हैज एक जल्दी से एक और पिक्चर बनाइए. आपको किसने ये स्टाइलिंग करवाई सर? एक जल्दी से पिक्चर बनाइए जिसमें आजकल की जितनी नौजवान हीरोइंस हैं वो मेरे साथ हो, मेरे सामने हो और इनका उदाहरण लीजिएगा. मैडम ये जया जी की भेंट है लेकिन आज नहीं, बहुत पहले की. ये खास बंगाल से बनता है, बंगाल में बनता है. और जब हम अपनी एक फिल्म की शूटिंग कर रहे थे जिसका नाम था पीकू, उस समय जब वो कलकत्ता आई थी तो उन्होंने मुझे खरीद के दिया था. मैडम जितने वस्त्र के बारे में आपने पूछना अभी पूछ लो, एक एक करके आप पूछेंगे तो मामला बहुत हल्का हो सकता है. घड़ी तक ही बात रहने दीजिए आप प्लीज. Hello, Farhan. Yeah. Towards your left. Left. Sorry, right. आपने कहा कि बच्चन साहब एक रीजन है आपका फिल्म इंडस्ट्री में आने के लिए. अगर हम बात करें कि आप उनके साथ फर्स्ट टाइम स्क्रीन स्पेस शेयर कर रहे थे तो किस तरह का प्रिपरेशन आपने खुद से की? हमने काफी रीडिंग्स किए एक साथ और उसके अलावा जो होना है वो इवेंचुअली सेट पे ही होगा. लेकिन ये बात बिल्कुल मैं आपको बताऊं कि पहली बार जब हम शूट कर रहे थे तो एक सीन था, ये इनके घर में जो फिल्म में उनका घर है उसमें हम एक सीन कर रहे थे, चेस बोर्ड बीच में है. एंड इट टुक मी अ गुड आई वुड से ऑलमोस्ट एक घंटा या डेढ़ घंटा फॉर इट टू सिंक इन प्रॉपरली कि मतलब ये शूटिंग चल रही है, मैं यहाँ बैठा हूँ, अमित अंकल उस तरह बैठे हैं और हम लोग कुछ रीडिंग्स और रिहर्सल्स कर रहे हैं. टुक मी अ वेरी लॉन्ग टाइम to do that. Fortunately, उस सीन में ज्यादा जो talky portion है वो उन्हीं का है, तो I have to just look very awestruck and quiet. So that came very naturally to me in that scene. I think it's one of the most finely performed scenes, by the way. It's completely naturally looking awestruck with this man who's giving me some very very important information. Amit sir, left में आपके. नहीं, हमारा पहले वर्किंग टाइटल था दो. जब हम शुरू करते हैं कोई भी कहानी सालों साल लिखी जाती तो हम ऐसे एक दो तीन कुछ भी उसका टाइटल रख देते हैं. फिर वो जैसे जैसे कहानी बनती है फिर वो हमको टाइटल समझ में आता है कि इसका ये टाइटल होना चाहिए. हमारी असल में आप मुन्ना भाई MBBS में भी कितने अलग अलग टाइटल थे. जैसे जैसे कहानी बनती है और कलाकार जो है उसको परफॉर्म करते हैं और हम एडिटिंग में देखते हैं क्या हो रहा है, इसीलिए हम वक्त लगाते हैं. धीमे से सहज पके से मीठा होए वाली बात है. तो वो जब फिल्म को हमको लगता है कि अप्रोप्रिएट ये टाइटल है तो हम फिर उसको फाइनल करते हैं. अमित सर आपके ये पहले वर्किंग टाइटल था व्हाट अ स्क्रिप्ट, फिर उसके बाद W को सुपरस्टिशन रख के हमने वजीर. अमित सर लेफ्ट साइड में विकास फ्रॉम न्यूज नेशन, यहाँ लेफ्ट साइड में सर आपके लेफ्ट साइड में सर. यहाँ सर सबसे पहले बहुत बहुत बधाई हो आपको सर, 42वीं शादी की सालगिरह है. और आपसे सवाल करूंगा सर क्योंकि आपके जो बाएं साइड में बैठे हैं सर वो शादी के साइड इफेक्ट वाले बैठे हैं, तो क्या ये सर एक लाइन होती है कि शादी का लड्डू जो खाता है वो पछताता है, जो नहीं खाता वो भी पछताता है? तो सर इन 42 सालों में ये लाइन कितनी बार याद रही है? आपकी शादी हो गई क्या? जी सर. कितना मीठा है आपका लड्डू? सर आपसे पूछना है मुझे भाई. नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ सर. 42 साल नहीं हुए शादी. हम प्रजातंत्र में रहते हैं, पूछने का अधिकार हमको भी है. सारा लड्डू आप ही खा जाएंगे, हम लोग क्या खाएंगे फिर? यानी आपके लड्डू मीठे हैं नहीं बोल दीजिए. जी सर बिल्कुल. मेरे भी बहुत मीठे हैं. सर अनुभव थोड़ा सा बता दीजिए क्योंकि आपने ट्विटर पे बहुत सारी बात शेयर की हैं, थोड़ा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी. सर अनुभव कैसा था ये पूरा 42 साल का अनुभव?
42 साल विवाह का अनुभव, इसको कौन लाया यार इधर? सर ये बहुत लंबी बात हो जाएगी। थैंक यू सर। माय क्वेश्चन इज टू बिजॉय। हियर हियर हियर। हाय हाय। इट्स बीन रिपोर्टेड दैट जॉन एंड नील नितिन प्ले कैमियोज इन द मूवी, एंड इज दैट ट्रू? वेल you just saw them exactly there. And yeah. I was quite surprised that you have kind of shown them. Well, they both play kind of pivotal roles in the film. I wouldn't want to discuss much about that because the film is going to be releasing much later, so I would kind of wait to kind of watch out kind of thing. But they both definitely have a it's a special appearance, but still they both have quite a pivotal role in the film. Okay. Farhan, oh your state. Since you've done action movies, but you've not done an out-and-out action movie like you're doing action in this movie. So we also heard that there were professional hires to make you learn how to hold a gun and all. So if you can share your experience on that. There was a very good action team, for sure. और हाँ, मैंने action काफी direct की है, मगर मैंने कभी खुद film में action की नहीं है. तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा क्योंकि one of my favorite genres from the time that I was a child was action movies. और मैं मतलब घर में घुमा करता था विद एन इमेजिनरी गन, एंड आई यूज्ड टू गो अराउंड कॉर्नर्स थिंकिंग दैट देयर आर विलेंस हाइडिंग इन डिफरेंट प्लेसेस. आई वाज वेरी फिल्मी चाइल्ड एज यू कैन इमेजिन. तो मैं सब करता था. और एक दिन मैं अपने मम्मी के रूम की तरफ जा रहा था, दरवाजा बंद था, और मेरे माइंड में ये चल रहा था कि मैं दरवाजा खोलूंगा, उसके पीछे एक विलेन का हेंचमैन टाइप खड़ा होगा और मैं उसे एक सॉक करूंगा मुंह पे. और मैंने दरवाजा खोला और जोया वाज कमिंग आउट, एंड आई पंच जोया इन द फेस. तो उसके बाद आई मूव टू रोमांटिक कॉमेडीज for a bit, but I've always enjoyed action. हाँ, और एक बहुत ही professional team थी वहाँ पर जिन्होंने मुझे सिखाया basics of action. But I think yeah, and I had a wonderful time doing it क्योंकि मुझे पहले कभी मौका in a film मिला नहीं था action करने के लिए. मैं आपको अपना editing में अनुभव बताऊँगा क्योंकि मैं as it is मेरी general knowledge बहुत कम है. तो जब ये film first half राहुल नंदा जिन्होंने poster बनाया है उन्होंने देखी हम edit में और प्रभात यहाँ बैठे हैं, तो इन्होंने कहा कि ये क्या फर्स्ट टाइम इसने एक्शन हीरो किया है फरहान ने. तो आई कुडंट बिलीव इट. एक्चुअली आई कॉल्ड फरहान, आई स्टिल कांट बिलीव कि दिस इज हिज फर्स्ट टाइम एक्शन परफॉर्मेंस बिकॉज ही इज सो गुड विद हिज गन एंड विद हिज मूवमेंट हिज बॉडी लैंग्वेज दैट ही लुक्स लाइक एज इफ यू नो ही इज एन एक्शन हीरो. सो माई कॉम्प्लीमेंट्स टू हिम. मे बी वो जो शॉक मारा था जोया को वो हेल्प कर गया, लेकिन ही हैज डन अ ग्रेट जॉब. अमित सर, योर ऑन योर लेफ्ट. दीपिका गेव अ इंटरव्यू सेइंग दैट इट वाज अ मिस्टेक ऑफ हर नॉट कॉलिंग यू एट द सक्सेस बैश, एंड शी आल्सो सेड कि उन्होंने आपको बहुत टेक्स्ट और मैसेज किया. तो क्या मान ले कि आपने उनको फाइनली माफ कर दिया? अरे मरम छोड़ दीजिए, जो बीत गई सब बात गई, छोड़ दीजिए, जाने दीजिए. एक कविता सुना देता हूँ मैं बाबूजी की, इस पर प्लीज सुनाइए सर. जो बीत गई सो बात गई, जीवन में एक सितारा था, माना वो बेहद प्यारा था, वो डूब गया तो डूब गया. अंबर के आनंद को देखो, कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके प्यारे छूटे, जो छूट गए फिर कहां मिले. पर पूछो टूटे तारों का, कब अंबर शोक मनाता है, जो बीत गई सो बात गई. वाह, हाँ वक्त मिलता इतना हम लोगों के पास कि आप सबके जो प्रश्न पूछ रहे हैं उसके लिए हम उसका उत्तर दें. विदु सर, ज्यादा पूछेंगे तो एक और कविता सुना देंगे आप. पूछिए पूछिए प्लीज. विदु जी, एक सवाल आपके लिए. ये इधर भाव जी. विजय बहुत अच्छे उम्दा डायरेक्टर है, लेकिन इस तरह का जो सब्जेक्ट है ये आपकी खासियत रही है, तो आपने क्यों नहीं ये डायरेक्ट करना चाहा जब इतना लिखने में वक्त लगाया? तो क्योंकि मैं ऑनेस्टली समझता हूँ कि बिजॉय ने मेरे से बेटर डायरेक्ट की है. उसने बहुत अच्छी डायरेक्ट की है फिल्म, और मैं राजू के साथ काम कर करके थोड़ा लेजी हो गया हूँ. मैं चाहता हूँ ये लोग जाके डायरेक्ट करें. मैं एडिटिंग रूम में बैठ के भाषण झाड़ू, तो मेरा रोल बिल्कुल अच्छा चल रहा है. पर सच अगर हम माने तो देर आर फ्यू सीन्स दैट आई हैव सीन इन द फिल्म दैट आई कुडंट हैव डन हाफ एज गुड एज बिजॉय. माई कॉम्प्लीमेंट्स टू वन मोर टाइम रियली. Bijoy, here, right here. He is an accomplished director. Vidhu is a fantastic director.
what were your challenges of directing a film like this with a cast, you know, which is so accomplished in their own way? And was it intimidating for you as a young filmmaker in the beginning? And how did you handle the situation? I had to completely block that feeling out because, like you said, all of them are like, you know, so accomplished in their own way. And it is definitely very daunting and intimidating to work with such people like that. But so I had to keep that out completely. And the fact that we actually prepped for the film for a long time, we had a lot of readings. So in that process itself, they just made me feel so calm. They didn't, at no point did they ever make me feel that, okay, this is like a filmmaker who's just making his third film, nothing like that. I mean, all of them, you know, treated me the same way that they would like any other director. So, and I really appreciate that. And having said that, like I said, I had to keep that out completely. I had to forget the fact that I'm directing Mr. Bachchan and forget the fact that I'm directing another director that is Farhan here, right here. So because ultimately, I just had to make the characters work. I had to do justice to the script that Mr. Chopra and Abhijit had written for years. I mean, my biggest challenge for me was that that it should definitely raise the bar in terms of how they saw the film. And I wanted to make sure that I gave them a good film. Mr. Bachchan, piche. Sawal thoda yahan se, thoda wazir se thoda alag hai. Sab piche, ekdam piche. Piche. पीछे हैं सर सर आज सुबह से ही खबरें पीछे पीछे सर आपके पीछे नहीं कैमरास के पीछे सर आज सुबह ही खबरें आई हैं कि बोफोर्स मामले में आपके बयान जो हैं वो उसको लेकर खबरें आई हैं क्या कहना चाहेंगे सर उसके बारे में कहाँ हैं आप पहले तो ये बताइए सर ये पीछे ये सर क्या मैंने सुना नहीं क्या पूछा सर बोफोर्स मामले में जो आपका बयान था मेरा क्या बयान था सर यही कि आप अपने पिता के घर पर थे जगदीश टाइटलर कहाँ थे वो आपको पता नहीं था तो सर उसको लेकर जो बयान आया है आपका दिया गया मैंने समझ नहीं आ रहा क्या कहा आपने हमने देखा नहीं उसको अभी तक क्षमा चाहता हूँ बताइए क्या था बयान हाँ सर न्यूज में इस तरह की खबरें हैं सुबह से कि जो आपकी जो कॉपी जो सीबीआई के पास आपने सबमिट किया है जो बयान सबमिट किया है वो फाइनली दे दिया गया है जिसमें कि आपने कहा था कि उस वक्त आप पिता के घर पर थे और जगदीश टाइटलर कहाँ थे इसकी आपको जानकारी नहीं है ये बोफोर्स के मामले में है हाँ जी सर मैं अपने पिता के घर पे था 84 राइट्स आई एम सॉरी 84 राइट्स सर हाँ नहीं मेरा उसके साथ कोई लेना देना नहीं है 84 राइट्स के बाद बहुत सारे ऐसे बयान आ रहे हैं हाँ मैंने उन्होंने मुझसे पूछा आप कहाँ थे तो मैंने कहा मैं अपने बाबूजी के घर पे था मेरा उसके साथ कोई लेना देना नहीं है पता नहीं कौन से बयान की बात कर रही हैं हाँ हाँ वो लोग आए थे मुझसे पूछने कि आप कहाँ थे और ये बाकी लोग कौन थे आपके इर्द गिर्द मैंने बता मुझको याद नहीं है बहुत पुरानी बात है जितना मुझको याद था मैंने बता दिया उनको अब वही दिलवाएंगे हमारे में तो इतने औकात है नहीं और जिस संबंध में हमने वो बात की थी वो अलग था I just consider myself very fortunate to be still getting some work and very fortunate to have the opportunity to work with this new generation whom I find unbelievably talented, very progressive in their thought and thinking and it's a great joy. The average age on my sets is about 25, 30 years and I'm 73 so I just wonder whether, you know, this is my position or place or not but it's just a wonderful experience. I'm very fortunate really to be still getting some work, and I would like to continue working, yes. Sorry? Well, that's for you to say and for me to keep quiet on. आपके पास फुर्सत है क्या? मैडम, आप बहुत pertinent questions पूछ रही हैं सुबह से.
अभी तक तो आप मेरे वस्त्र के ऊपर पीछे पड़ी हुई थी, अब हमारी कुंडली ऊपर आ गई आप। क्या मालूम किसने क्या लिखा है, और जिसने लिखा होगा उनसे जाके पूछिए आप। राजू सर, Who are you talking to with Farhan? In my personal opinion, no, I don't think that they are. Everyone, when we sign up a contract with any company, there is a certain clause or clauses within that contract in which the company assures you that all the research that they have done, all the information that is out in public domain is accurate information, is based on fact. They are not lying to the public. They're not lying about nutritional values. They're not lying about the contents of what goes into the making of anything. And this is all backed by research that they have done. And you have to believe them, because I mean, we're not scientists to say that we'll take it to a lab and test it ourselves. We won't know what to do with it. Like, for example, I mean, just taking what's happening with Maggie right now. Maybe a year and a half ago, if somebody told you there's something wrong with Maggie, you wouldn't believe it. You know what I mean? The fact is everyone thought it was well. Everyone was eating it. People were selling it. And you trusted the brand. Similarly, we trust the people when they give us certain information. We have to trust them because they know better than us. And then you are indemnified by them that tomorrow if there's anything, of course, as consumers, you can take up a case against them if there is a problem. You can. But you cannot hold the person who was endorsing that brand responsible, because then when you show that advertisement on your channel, are you responsible for bringing it out to the people? Is a shopkeeper that's selling it to someone responsible? Where does it end? You know, there is no end to it. And of course, I completely agree with you that ambassadors, people have to be responsible towards what they're signing up for. That I can appreciate, that you don't want to sign up for something that already is dubious. You know, that may have dubious claims. I can understand. But these are brands that you've trusted for years and years and years. You know, so to say that, oh, I can't sign on with a brand that people have trusted for the last two decades, I mean, I don't know how that would be possible. Sorry, I'm just asking you. Yeah. My matter is now sub judice, so I won't be able to say anything. But all I can say is that as soon as I get the notice, my lawyers will look through it. We will follow the law of the land, and they shall have my fullest cooperation in it. I have one thing to add, because and that should end this Maggie discussion, is that I personally agree with what Farhan said, but there's one thing he didn't say, which I am saying, that there's also something like in our country, there's a quality control, there's an ISI, there is a whole government machinery that has to check the quality of the product that people are consuming. I think we should also question that agency. It's their job to protect us also. With that, let's put a full stop to Maggie and go to Vizier. Hi, Rajesh. Bijoy. Hi, Bijoy. Hi. Wo Bijoy kar rahi hai, aap ek minute. Koi Bijoy, Mr. Bijoy kar raha tha. पूछ लीजिए सवाल, टाइम यही है जी. ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है और इसमें तीन बड़े बड़े डायरेक्टर्स हैं जो इस प्रोजेक्ट के, चाहे वो एक्टर हो, राइटर हो या फिर एडिटर हो, कहीं आपको ऐसा लगा कि इंटरफेरेंस था इन तीनों का? अगर ऐसा मैं सोचता तो फिर मैं यहाँ पे नहीं होता. आई थिंक इट इज बीन, आई मीन इट्स बीन अ ग्रेट लर्निंग कर्व फॉर मी एज अ फिल्म मेकर, बिकॉज़ द फर्स्ट टाइम आई एम वर्किंग ऑन समवन एल्सस स्क्रिप्ट. And it's been a great collaborative effort so far, and I'm enjoying this process. It's been something, like I said, these are filmmakers. I mean, Mr. Chopra and Bachchan sir and Farhan, these are people like I love their work. So the very fact that I got an opportunity to kind of interact with them, work with them on a project itself is a great privilege. So I only look at it as a part of a learning curve. Mr. Bachchan, aapse sawal hai mera. Yeah, aapke here. प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 21st योगा डे के लिए आपको इनवाइट किया है और शिल्पा शेट्टी को, तो क्या आप जाएंगे दिल्ली? और योगा के लिए मायने क्या हैं आपके? क्या आप योगा करते हैं? लोगों को कैसे इंस्पायर करेंगे, कुछ बताएंगे आप?
जी मैंने अभी तक वो निमंत्रण देखा नहीं है. जो निमंत्रण मेरे पास आया है वो NFDC से आया है और उन्होंने कहा है कि ऐसे एक योगा दिवस जो है वो सरकार की तरफ से मनाया जा रहा है. और क्या आप एक वीडियो बाइट दे सकते हैं? और जैसे ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होगी मैं जाकर के वो वीडियो बाइट देने वाला हूँ, केवल बताने के लिए कि ये योगा दिवस है और योगा से कैसे स्वास्थ्य और शरीर को फायदा हो सकता है. और हाँ, मैं सुबह सुबह थोड़ा बहुत प्राणायाम वगैरह कर लेता हूँ. हेलो, जी ये या आई वाज गोइंग टू थैंक यू वेरी मच ऑनेस्टली थैंक यू बिकॉज फर्स्ट पर्सन हू आस्क्ड. आप पहला शुक्र है आप वजीर पे आए हैं, बड़ी मेहरबानी है आप. नहीं तो पता नहीं हम योगा और कपड़े और घड़ियों और कुर्ते और पजामे से कहाँ कहाँ जाने वाले थे. थैंक यू सो मच. कहानी के अंतर्गत ऐसी एक अवस्था आ जाती है जहाँ मेरी टांगे नहीं है और पूरी फिल्म में मुझे जितना भी काम मिला है वो कुर्सी के ऊपर है, एक व्हील चेयर के ऊपर है. दोनों मेरी टांगे गायब हैं. जब भी मैंने विनोद के साथ काम किया है उनमें एक खासियत रहती है कि वो बहुत बारीकी से हर एक पहलू को, हर एक विषय को लेते हैं और जब तक उनको संतुष्टि नहीं होती तब तक वो लगे रहते हैं उसमें. तो जब ये कुर्सी की बात आई तो मुझे लगा ठीक है, व्हील चेयर है, उस पर जाके बैठ जाएंगे और काम करेंगे. लेकिन 3-4 महीने पहले से ये तरह तरह के विभिन्न प्रकार की कुर्सियां जो हैं वो मेरे सामने प्रकट करते थे और कहते थे इस पे बैठो, इसको आगे चलाओ, पीछे चलाओ, दाएं तरफ लो, बाएं तरफ लो, घूम जाओ. बहुत सारा इसमें उन्होंने अपना समय बिताया और अंत में जाकर के एक कुर्सी चुनी गई जिसे आप देखेंगे फिल्म में. क्योंकि हमारी टांगे हैं भाग्यवश इसलिए बहुत सारा विजुअल VFX कहते हैं शायद उसे, या उसके जरिए उसको छिपाना पड़ता है. और तरकीब ये होती है कि यहाँ से यहाँ तक एक काला मोज़ा पहनना पड़ता है, उसके ऊपर ऐसे सफ़ेद रंग के क्रॉसेस बने होते हैं जो कि VFX वाले उसे देखते हैं. यहाँ पर पजामा जो या पैंट हो उसकी गांठ बांध देते हैं ताकि लगे कि ये एक स्टंप है. और उसके बाद वो VFX में यहाँ से यहाँ तक का जितना पोर्शन है वो गायब कर देते हैं. शूटिंग के दौरान मुझे तो वैसे ही करना पड़ा. तो हमारे एक बहुत ही सक्रिय असिस्टेंट हैं, कहाँ गए, ये हर्षित, इनका काम था कि मेरे दोनों टांगों को वो बांध के रखें. क्योंकि क्या है कि अगर ये टुंडा है एक तरह से ये हिलना नहीं चाहिए. और आमतौर पर जिसके पूरे पांव होते हैं ना वो जब बात करते हैं या चलते हैं या कुर्सी भी चलाते हैं तो ये इसका जोर लग जाता है ताकि ये ना हिले. क्योंकि अगर ये हिलेगा तो टुंडा भी हिलेगा और वो अपने आप नहीं हिल सकता है जो कटा हुआ पाँव है. तो इनकी ये नौकरी लगी हुई थी कि हमारा पाँव जो है वो बांध देते थे. इस तरह हमने उसमें काम किया. कई ऐसे दृश्य थे जहाँ पर मुझे लेट करके काम करना था या फिल्माना था तो उसमें एक अलग तरह का पलंग बनता था जिसमें अगर मैं बिस्तर पर यूं बैठा हूँ बिस्तर के ऊपर तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा छेद कर दिया जाता था जिसके अंदर मेरी टांग चली जाती थी और ऊपर से फिर कंबल रजाई वगैरह ओढ़ लेते थे. इस तरह करके हमें काम करना पड़ा. मेरा सवाल है राजकुमार हिरानी से, जाकिर सिसोदिया फरमा. एक मैं इनको बता दूं ये कि हमारा जो पहला शेड्यूल था 10 दिन का वो हमने कैंसिल किया. और फिर मैं ये कहूँगा कि सब लोग बैठ के रिहर्सल एक टेबल पे, पहले दिन तो हमने होटल में की, दूसरे दिन से अमित जी ने अपने घर में बुला लिया तो हम सब लोग इनके घर में एक हफ्ता बैठे रहे, अक्रॉस द टेबल, फरहान, मैं, बिजो, सब लोग. और पूरी फिल्म की रीडिंग हुई. और ये जो कुर्सी की बात कर रहे हैं वो इसलिए था कि जब पहली बार ये फिल्म में एक्टिंग करें तो ये कुर्सी ऐसी होनी चाहिए जिसमें ये लगे कि बरसों से हैं. इसके लिए ये एक्चुअली 3 महीने तक वो कुर्सियाँ इनके घर पर रही और ये ऐसे उस पर बैठ के बहुत ये ह्यूमिलिटी से बात करते हैं. मैं इनकी तारीफ करना चाह रहा हूँ कि एक्चुअली इन्होंने 2-3 महीने उसको ऐसे चलाया कि जब फिल्म में आप देखेंगे तो ऐसा नहीं लगेगा कि कोई कलाकार उसको चला रहा है, ऐसा लगेगा कि जो किरदार है वही उस कुर्सी पे बैठा है और वो चला रहा है. ताली बज रही, जोर से बजाइए. राजू सर, ऑन योर राइट. हाय, नाउ दैट यू आर डन विद PK एंड यू नो PK हैज बीन अप्रिशिएटेड लॉट इन चाइना, व्हाट नेक्स्ट, योर व्हाट्स हैपनिंग ऑन संजय दत्त बायोपिक?
Actually, before I answer that, let me also say one thing publicly, since everybody's been saying many things publicly. This is actually the first time I'm sitting with Mr. Bachchan. We've done many a press conferences here, but I want to say I've grown up, completely grown up trying to be like him when I was in school, would speak like him, would go to a particular tailor to make shirts, the kind of shirts he used to wear, speak like him. Mom used to get very irritated because I was, hey, I would constantly be doing that. And I've also grown up on Babuji's poems. So whenever he says that, I cannot tell the joy I actually get. Abhi unhone shuru kiya, mujhe lag raha tha, aur log sawal puche to do char aur kavitaen sunne ko mil jaye. Ek baar unhone aake ghar pe kafi arsa bitaya tha aur kai kavitaen sunai thi jo, that's a precious, precious position I still have, and there's a recording I have and I keep playing it once a month at night alone and keep hearing those poems. So it's a complete joy to be here. I say it with all my heart, actually. It's a complete joy to be sitting here. And dusra sawal ka jawab bahut jo apne sawal pucha tha ye hai ki Sanju ke baare pe kaam ho raha hai, script likhi ja rahi hai aur agle saal se hum shuru karenge. Now that you shared such a lovely incident about Amitabh ji, any plans of working with him in future, or you plan? Ye sabse mahatvapurn prashn aapne pucha hai. Devi ji, main aapko bahut bahut dhanyawad deta hu. Yes, I've done 2 ads with him, and I've worked with him as a fan. It's so difficult to direct him. It's so difficult to direct him because I've always looked at him as a fan, and I've like hesitated to tell him anything. But actually, you don't have to really tell him anything. He's, what do I say? And I definitely want to work. And I've also told him once that there's a script I'm working on, and hopefully, I should finish it this year. So, पर मैं उनको सुनाया नहीं, जब तक खत्म नहीं हो जाए, जैसे खत्म हो जाएगा मैं डेफिनेटली उनको चाहूंगा, जितना जल्दी हो सके मैं इनके साथ काम कर सकूं. थैंक यू सो मच. देखिए, मोस्ट क्रिएशंस दैट हैपन डोंट हैपन, nobody plans it. So what, it's more intuitive. Ek ye Bijoy jab direct kar rahe the to inhone ye jab hum log rehearsal kar rahe the to Neel Nitin Mukesh bhi the, hum sab the, to wo ek poem ka idea aaya jo actually inhone jab ye shoot kar rahe the to wahan par inhone usko create kiya. To jo ek kehna cha raha tha, ek pehle bhi sawal aaya tha, kuch collaboration hai, interference hai. एक अकीरा कुरोसावा वन ऑफ द ग्रेटेस्ट फिल्म मेकर्स, उन्होंने एक चीज कही है जो मेरे दफ्तर में बहुत लिखी गई है बोल्ड लफ्जों से, और हम लोग राजू और मैं सब उसमें बिलीव करते हैं. वो कहते हैं कि फिल्म मेकिंग इज अ कोऑपरेटिव वर्कफोर्स बेस्ड ऑन इंडिविजुअल ह्यूमन टैलेंट. तो इंडिविजुअली हम सब टैलेंटेड हैं, लेकिन फाइनली वजीर जो है वो कोऑपरेटिव वर्कफोर्स है. उसमें हर चीज, जैसे बच्चन साहब को मैंने कहा कि एडिटिंग में आइए, आप एडिटिंग में बताइए क्या टेक हम यूज कर सकते हैं. तो वो एडिटर नहीं है, वो कलाकार हैं, लेकिन वो करेंगे तो हमारी फिल्म और बेहतर बनेगी, क्योंकि वो कुछ ऐसे अंश ढूंढेंगे जो हमको, हमारी नजर से गुम जाएंगे. तो ये बात आप लेके चलिए, ये जो कलेबरेशन और ये है, उसका हमेशा कुरुसावा को ढूंढिए. चाहे हमने मुन्ना भाई बनाई, पीके बनाई, जो भी हमने काम किया साथ में, वजीर बनाई, इट इज रियली ऑल दीज इंडिविजुअल्स आर ह्यूजली टैलेंटेड. फरहान, अमिताभ, ऑल ऑफ देम ह्यूजली टैलेंटेड. But this film is a cooperative workforce. All of us together. ये मुट्ठी ऐसे बंद है. We'll take the last 2 questions. Please, thank you. Raju. और end में, yeah. Before we go, Mr. Bachchan will narrate one poem for everyone. छोड़ेंगे नहीं सर आज. Raju, this is a question for you. Congratulations for PK. I wanted to ask you, when editing Wazir, what was it like? Because it's so totally different from the kind of films you make. It's a different genre. Were you able to do it? No, I'm not actively editing Wazir. Okay. But I definitely go there and I watch the films, and whatever, as a as an editor, as a filmmaker, whatever I feel, I talk about it, and all those changes, sometimes good, sometimes bad, they're done. So I'm not really sitting on the machine. No, my films, I actually sit on the machine and edit myself. When I called him a boss, the reason is because I'm sitting on the machine. But then he comes and tells me what is better, what because is wrong. Because it is a
as Vinod said, we all just sit together and share our views. And, and the first draft of the film was edited in Chennai by Bijoy and Mr. Shekhar Prasad. So it's like really, truly a collaborative workforce. It's not that one individual sits on one thing and says, this is it, this is the end of it. Even the poster that you saw, till now I was sharing it with Farhan and Mr. Bachchan, and everybody contributes, and that is how we make, maybe that is why our films are different, because it's not an individual, it is a collaborative workforce. Okay, Vinod, who is Wazir? Is it Amitji or is it Farhan or somebody else? Well, it's me actually. Frankly. Raju sir, yeah. Sir, talking about Sanju's biopic, sir, so talking about Sanju's biopic, you know there were reports. बहुत उम्मीदें हैं, बहुत खुश हैं सब कि अच्छी फिल्म जो हम निकले थे एक अच्छी सी फिल्म बनाए कि हमारे ख्याल से और हमारे हिसाब से तो एक अच्छी क्लीन एंटरटेनिंग फैमिली फिल्म बनी है. अभी हाल ही में कुछ पिछले 2-3 दिनों से स्क्रीनिंग्स हो रही हैं फिल्मों की इस फिल्म की, और जिन्होंने भी देखा है, मतलब जोया के काम की बहुत तारीफ उन्होंने की है, परफॉर्मेंसेस की तारीफ की है, तो मतलब ये सब अच्छा ही लगता है कि बहुत मेहनत के साथ ये फिल्म बनी थी. तो उम्मीदें तो बहुत हैं, अब ऑडियंस पर डिपेंड करेगा कि उनका क्या मूड है और उनकी क्या जजमेंट है जब ये 5th of June विल कम दिस फ्राइडे. तो आई लीव इट टू द ऑडियंसेस डिस्क्रिशन. थैंक यू सो मच. थैंक यू. मैडम प्रश्न क्या है आपका? जो आपने सोशल मीडिया पे पढ़ लिया था और क्या बोलूं मैं? थैंक यू. सो वी वन पोएम सर बिफोर वी गो, जस्ट वन पोएम एवरीबॉडी रिक्वेस्ट. कोई नहीं जाना जब तक हो. सर ये तो हमारा इम्तिहान हो गया यहाँ पर. रश ऑफ लाइफ के ऊपर बाबूजी ने कविता लिखी है और राजू और विनोद ने कई बार उसको सुना है, वो कुछ पंक्तियां आपको सुना देता हूँ. ये हमारे जीवन जो है वो बड़े भागदौड़ का जीवन हो गया है, खासतौर से जितने भी लोग मुंबई में रहते हैं. तो बाबूजी की कविता थी कि जीवन की आपाधापी में कब वक्त मिला कुछ देर कहीं पर बैठ, कभी ये सोच सकूं कि जो किया कहा माना उसमें क्या बुरा भला. जीवन की आपाधा, और ये देखिए कवियों की एक खूबी होती है कि अगर वो अपने शब्दों से मूवमेंट को एक आकार दे सकें तो बहुत. तो अगर इसको बाबूजी को आप बार सुनते तो उसमें आपको रफ्तार भी नजर आती शब्दों में. तो वो कुछ इस तरह होता कि जीवन की आपाधापी में कब वक्त मिला कुछ देर कहीं पर बैठ, कभी ये सोच सकूं जो किया कहा माना उसमें क्या बुरा भला. तो ऐसे लगता है कि जो भागदौड़ी चल रही, जिस दिन मेरी चेतना जगी मैंने देखा मैं खड़ा हुआ हूं इस दुनिया के मेले में, हर एक यहां पर एक भुलावे में भूला, हर एक लगा है अपनी अपनी देले में, कुछ देर रहा हक्का बक्का भौचक्का सा आ गया, कहां क्या करूं यहां जाऊं किस जहां, फिर एक तरफ से आया ही तो धक्का सा, मैंने भी बहना शुरू किया इस रेले में, यूं बाहर की ठेला पेली ही क्या कम थी जो भीतर भी भावों का उहापोह मचा, जितना ही ठहरे रहने की थी अभिलाषा उतना ही रेले तेज ढकेले जाते हैं, क्रय विक्रय तो ठंडे दिल से हो सकता है, ये तो भागा भागी की छीना चोरी थी, अब मुझसे पूछा जाता है क्या बतलाऊं, क्या मान किंचन बिखरा था पथ पर आया, वह कौन रतन अनमोल मिला ऐसा मुझको जिस पर अपना मन प्राण न्योछावर कर आया, ये थी तकदीरी बात मुझे गुण दोष न दो, जिसको समझा था सोना वह मिट्टी निकली, जिसको समझा था मोती वो आंसू निकला, जीवन की आपाधापी में कब वक्त मिला कुछ देर कहीं पर बैठ, कभी ये सोच सकूं जो किया कहा माना उसमें क्या बुरा भला. थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी फॉर योर पेशेंस, फॉर योर टाइम एंड आस्किंग अस फ्यू क्वेश्चंस अबाउट वजीर. थैंक यू.